हाँ तो बॉयज़ वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। तो हम आज आ चुके हैं सादकाबाद में, कुछ दोस्तों के साथ। चले आपको दोस्तों के साथ मिलवाते हैं। ये रहे हमारे उमर भाई। भाई कैमरा में हेलो कर दो। ये बैठे हैं चौधरी असद। ਛੱਡ ਕੇ ਆਏ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਨੇ 10 ਮਿੰਟ ਦਾ ਕੰਮ। ਕੁੱਤੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਕੀ ਨੰਬਰ ਵੀ ਬੰਦ ਕਰ ਛੜਿਆ ਨੇ। ਕੋਈ ਤਾਲਕ ਥੋੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ। ਹਾਂ चौर साहब कुछ ज़्यादा ही गुस्से में लग रहे हैं। चौर साहब ਯਾਰ ਇਹ ਕੰਮ ਥੋੜੀ ਹੁੰਦਾ। ਸਾਦਕਾਬਾਦ ਲਿਆ ਕੇ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੜਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਆਪ Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. बॉयज़ हम आए थे फार्म हाउस अली भाई के। ये रहे अली भाई। और अब यहाँ से निकलते हैं। लेट्स गो। ये देखो बिहाइंड द सीन फोटोग्राफी हो रही है। हंस पे वीडियो ही देखनी है। तो बॉयज़ अब हम आ जाते हैं उस बात पे जो हम गए थे साहिवाल। यार उसने बड़ा बैड सीन किया उस बॉय ने। उसने हमें बुलाया फोटोपास हम गए इतना सफ़र करके, लेकिन गाड़ी हमने उसको जेन्युइन लेके दी थी। लेकिन उसने मेन एक्सीडेंटल ठुकी हुई थी गाड़ी। वो बहुत बुरे से ठुकी हुई थी और बनी हुई थी गाड़ी, जो कि हमें बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। हमने दस्ती वहाँ से निकलने की 10 मिनट में देख के गाड़ी वापसी। बहुत लंबा सफ़र था, तकरीबन 8 से 10 घंटे की ड्राइव थी। तो बहुत ही थक गया था मैं। ब्लॉग बनाने की एनर्जी ही नहीं थी। एनर्जी लेवल बिल्कुल डाउन हो गया था मेरा। दैट्स वाई मैंने वो ब्लॉग उस दिन कंटिन्यू नहीं किया। बहुत अपसेट हो गए थे यार। वेल जो भी हुआ खैर छोड़ो। होप सो कि उनको अच्छी सी गाड़ी मिल जाए। और अब चलते हैं हम। ये बॉयज़ आ रहे हैं हमारे। अब देखते हैं कोई खाने वाने का सीन करते हैं यार। यहाँ पर हमारा काम था, इंटरव्यू थे लड़कों के, वो देने आए थे हम। सोचा कि व्लॉग ही बना लिया जाए। अच्छा शुगल मेरा लगाया हमने।